and good morning everyone. Today I will tell you what are the reason for engine sound. इंजन साउंड का क्या क्या कारण हो सकता है? एक टाइपिक का हो सकता है, इंजन क्रैंक है, कनेक्टिंग रॉड है, पिस्टन है, इनसे इंजन साउंड की आवाज़। मेन रीज़न क्या हो सकता है? अगर कोई इंजन बनाया है फिर भी अगर आवाज़ आ रही है तो आपके एक्सपीरियंस से क्या उसका रीज़न हो सकता है? ज़्यादा टाइपिक में आवाज़ है। टाइपिट का क्या फंक्शन होता है इंजन में? टाइपिक है क्रैंक को, कनेक्टिंग को, सबको एक साथ जो है टाइमिंग चलाता है, वो उससे आवाज़ आता है एक साथ। ये क्या गाड़ी पुरानी होने की वजह से हाँ, होता है? पुरानी गाड़ी से होता है। क्या और कभी कभी आप लोग देखे हैं कि न्यू गाड़ी में भी इंजन में आवाज़ आ रही है, तो उसका क्या कारण हो तो सकता है? पार्ट्स का दिक्कत है, पार्ट्स ख़राब हो जाता है, पार्ट्स में दिक्कत हो जाता है। अच्छे, अगर टाइपिट को चेंज किया जाए तो फिर उसको फिर हम लोग रिकवर कर सकते हैं साउंड। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ। और ये कनेक्टिंग रड का क्या फ़ायदा, ये है उसका फंक्शन क्या होता है? वो पिस्टन क्रैंक को चलाता है ना वो। कनेक्टिंग रड जी। हाँ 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 हाँ। वो क्या ब्रेक हो जाता है उसकी वजह से आवाज़ आती है, या वो उसका? नहीं, उसको बूस्ट होता है ना, बूस्ट जाम हो जाता है, बूस्ट में पिली आ जाता है जब। हाँ हाँ। और एक और चीज़ बताएं हैं, 3 रीज़न आप बताएं। एक टाइपिट बताएं, एक कनेक्टिंग रड बताएं हैं, और एक है और कौन सा कारण है? टाइपिक है। जी, आप बता रहे थे कि पुराना गाड़ी में क्यों आवाज़ आती है ये? जो पेट्रोल इंजन होता है, पेट्रोल इंजन जिसमें सीएनजी फिटिंग होता है, उसका क्रैंक जो सूखापन से खा जाता है, पिस्टन खा जाने की वजह से आवाज़ आता है। और कुछ आप सीएनजी के बारे में कुछ बता रहे थे कि सीएनजी का क्या की वजह से भी कुछ ये होता है? सीएनजी जो होता है ना, तो सूखा होता है, सूखा के वजह से वो पिस्टन खा जाने की वजह से आवाज़ आ जाता है। पेट्रोल और डीजल इंजन में भी वैसा ही? नहीं, डीजल इंजन में ऐसी आवाज़ नहीं आता। तो ज़्यादातर ये सीएनजी डीजल इंजन जो है उस 1,00,000 किलोमीटर चलने के बाद इंजन में आवाज़ आ जाता है। जैसे कि हो गया टाइपिट का, जैसे हो गया पिस्टन का, कनेक्टिंग रॉड है, कनेक्टिंग बूस है, इसकी आवाज़ आ जाता है, जिसकी वजह से इंजन पूरा ओवरहॉल करना पड़ता है। अच्छा, ओवरऑल में आप लोग क्या क्या करते हैं? आप लोग क्या प्रोसेस करते हैं? जैसे अगर गाड़ी आपके सर्विस सेंटर पे है तो आप क्या कीजिएगा? जैसे हम A to Z इंजन का A to Z सामान पहले चेक करेंगे, उसके बाद जो सामान ख़राब है उसको हम चेंज करके इंजन मरम्मत करेंगे। ये कितना टाइम लगता है एक इंजन का, अगर ओवरहॉल कराने के लिए? 5 दिन लग जाता है। 5 दिन। 5 दिन के बाद मेरा माइलेज भी